पर हम फिट करते हैं अपना कैमरा और देते हैं लोगों को एक छोटी सी राइड। एक को बैठाएंगे, दो को बैठाएंगे, तीन लोग को बैठा लीजिए भैया ना, तीन लोग को कैसे बैठाना? तीन लोग को इधर बैठा दीजिए। बैठो बैठो, तुम बैठो, भैया आप कल आएंगे तो अरे चलो जाओ, बैठा लीजिए। रुको मैं बैठा। तुम इस तरह बैठो, इसके पैर में क्या हमें बैठे? अरे वो जल जाएगा, ये पहले से रख दिया ना, जल जाएगा। अबे आगे का थोड़ा सा पकड़ के बैठना। जाओ, मजा आया, मजा आया, मजा आया कि नहीं? मजा आ गया। फिर कभी कराएंगे, फिर आइए। के बाद रात 1